ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है भाई? ये जब इंजन हीट होता है ना इस इंजन से भाई कट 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 की बहुत आवाज़ आती है साथ टाइम। अभी चेक करो गाइस कैसी आवाज़ आ रही है भाई, बहुत ही बेकार आवाज़ करती है यार, कट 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 कट। सो हे गाइस गुड इवनिंग। तो भाई आज निकले हम लोग, शाम को निकले हैं भाई, और क्योंकि भाई बहुत धूप रहती है दोपहर तक, और अभी भी धूप है लेकिन भाई शाम हो चुका है। तो बज रहे हैं 6:03 हो रहे हैं भाई, तो काफ़ी शाम हो गया, मतलब कि गर्मी इतनी लग नहीं रही है और धूप भी कम हो गया। तो आते हैं सीधा टॉपिक पे, तो जो कि आप थंबनेल और टाइटल में देख के आए हो इधर। तो भाई इसका जो मतलब कि काफ़ी बाइकों में, हंटर में खास कर कि ये चीज़ मिलती ही मिलती है भाई, काफ़ी लोगों को मतलब कि प्रॉब्लम्स हुई हैं। तो एक बार मैंने सोचा क्यों ना इस पर वीडियो बनाया जाए और आपको दिखाया जाएगा, इसलिए भाई फटाफट से हम आ गए आज छोटा सा कंटेंट शूट करने आपके लिए भाई। एक बार भाई फन टू राइड हो ही जाए। तो सीधा आपको आगे बताएंगे, पहले यहाँ से भाई थोड़ी बहुत हाइपर राइडिंग हो जाए, काफ़ी दिनों से निकले भाई। और भाई जो पिछला ब्लॉग था ना यार, मतलब कि प्यार बहुत अच्छा दिखा रहे हो आप, ऐसे ही प्यार और दिखाते रहो भाई, मज़ा ही आ जाएगा। आई होप कि आवाज़ मेरी क्लियर आ रही होगी आज की। हो भाई, अरे यार ट्रैफिक तो बहुत बुरा हो रहा है, देख रहे हो भाई। ये चेक करो यार अपने आगे क्या कौन सी बाइक लगी है, BMW, और आवाज़ देखो यार क्या तगड़ी लग रही है भाई। और भाई को देखो भाई पगड़ी बांधे हुए, ये है हमारे यूपी की पहचान गाइस। और भाई काफ़ी अच्छी लग रही है, मज़ा ही आ रहा है। और पिछला टायर भाई एक नंबर का लग रहा था मुझे, काफ़ी चौड़ा है, सच चौड़ा तो है मेरे मतलब मेरे हिसाब से मेरे सेक्शन जितना होगा जितना मेरे में लगा हुआ है। ओ भाई साहब, मैं भाई भगा किस ले रहा हूँ पता है? वो अब ये आपको पता चल जाएगा, क्योंकि भाई बाइक थोड़ी वार्म करता हूँ, उसके बाद फिर आपको पता चलेगा भगा क्यों रहा हूँ मैं। गाइस मैं भगा इसलिए रहा हूँ कि जो इस पर गर्म होने के बाद ऐसी आवाज़ निकालती है ना भाई, वो आपको बिल्कुल पसंद नहीं आएगी। एक बार इसको भगा ही लेते हैं, पहले बाइक वार्म कर लेते, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा। सो गाइज वी आर बैक हेयर। तो भाई अभी आप मॉन्स्टर का लुक चेक कर पा रहे होगे, तो भाई काफ़ी अच्छा लग रहा है, मतलब कि मॉन्स्टर का लुक काफ़ी तगड़ा लगता है भाई। और जब भाई बाइक रोड पे भागती है ना भाई, ऐसे भागती है कि पूछो ही मत। और एक प्रॉब्लम की मैं बात कर रहा था आपसे, जो कि भाई ये जब इंजन हीट होता है ना इसका, तो इस इंजन से भाई कट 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 की बहुत आवाज़ आती है, शायद टाइमिंग चैन की। तो भाई बहुत ही बेकार आवाज़ करती है यार, कट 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 करती है। तो अभी चेक करवा देता हूँ आपको एक वीडियो में, मतलब एक क्लिप में दिखा दे रहा हूँ, उसमें भाई कैसे आवाज़ कर रही है, आप लोग चेक करो। सो गाइस देख लिया आपने, तो फटाफट से अभी का साउंड सुनाते हैं कैसा आया है। अभी चेक करो गाइस कैसी आवाज़ आ रही है, खन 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 की आवाज़ आ रही है, देख रहे हो भाई। आइडल की आवाज़ सुनो भाई, आइडल। अभी वैसे भी भाई बाइक थोड़ी कम वार्म हुई है, बाकी इतने पे ही इतनी आवाज़ कर रही है भाई। कभी कभी जैसे भी आपने 30-40 किलोमीटर या 50 किलोमीटर चला रखा है ना भाई, इतनी गंदी आवाज़ करती है पूछो ही मत भाई। इसका एग्जॉस्ट जो स्टॉक एग्जॉस्ट है भाई, उसके साथ तो भाई बहुत ही बुरी आवाज़ करती है। साउंड के मतलब कि जो मैंने एग्जॉस्ट लगा रखा है, इसके कारण भाई
ऐसी आवाज़ कम करती है भाई, वरना भाई जो ही आवाज़ करती है भाई। सो भाई जो आज का ब्लॉग था भाई यही सब था। मतलब कि मैंने बताना था आपको कि भाई ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है भाई। तो आप एक बार कमेंट कर दो भाई, जो मेरे पास मतलब मिस्त्री वगैरह होंगे भाई, कुछ तो होता ही हो ना भाई, जो कि वीडियो बनाते हैं, तो उनसे भाई एक रिक्वेस्ट है भाई, ये चीज़ क्यों प्रॉब्लम कर रही है एक बार कमेंट कर देना। बाकी तो मैं शॉप पे जाके या किसी शोरूम पे या शॉप पे किसी अच्छे से जाके भाई वो तो चेक करवा ही लूँगा मैं। ब्लॉग को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलना भाई। तो मिलते हैं ऐसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस। एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए।